What's up, Bangalore? How are you? I hope you're doing well. Welcome back to another video in Jack's School Kitchen. Don't forget to subscribe and hit the bell button to get all the notification easily. चलिए फ्रेंड्स, बंदा हाजिर है और एक लोकल रेसिपी के संग जिसका नाम है तोगरिकाल सारो, जो हम रागी मुद्दे के संग सर्व करने जाएंगे। अब आप पूछेंगे कि तोगरिकाल है क्या चीज। फ्रेंड्स, ये कच्चा तूर दाल है जो आप जब निकालोगे तो सेम मटर जैसे ही बाहर निकलेगा। आप उसको हिंदी में क्या बोलते हो मुझको नहीं मालूम है फ्रेंड्स। आप जो भी जिस नाम से बुलाते हो मुझको कमेंट बॉक्स में आप ड्रॉप कर दीजिए, ताकि मुझको भी पता लग जाए कि हिंदी में क्या बोलते हैं। लेकिन हम कन्नड़ा में इसको तोगरी ही बुलाते हैं, तोगरिकाल। ठीक है फ्रेंड्स, तो कुकिंग का प्रोसेस भी देख के आएंगे, साथ में हम इंग्रेडिएंट्स भी देख के आते हैं। लेट्स गो एंड हिट द पैन। गैस रखते हैं हमारा कढ़ाई अच्छी तरह से गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे करीबन कुकिंग ऑयल। कोई भी, मैंने राइस ब्राइन ऑयल यूज कर लिया, आप कोई सा भी यूज कर सकते हो। तेल को भी अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे फ्रेंड्स। तेल जैसा ही गर्म होता है हम उसमें लगा लेंगे तड़का, जीरा, मस्टर्ड सीड और ड्राई चिली। जैसा अच्छी तरह से सब कुछ क्रैकल होता है हम डाल लेंगे चॉप्ड अनियंस। हल्का सा सौते कर लेंगे हम अनियंस हमारा। और साथ में हम डालेंगे करी लीव्स। हल्का सौते कर लेंगे फ्रेंड्स, ज़्यादा सौते करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑनियन जैसा हल्का लाल होता है उसमें डाल लेंगे हम जिंजर गार्लिक पेस्ट। अब जिंजर गार्लिक को अच्छी तरह से भून लेंगे। अच्छी तरह से भून लीजिएगा फ्रेंड। मैंने आपको हमेशा बताया अदरक लहसुन पेस्ट अच्छी तरह से भून लीजिएगा। चलिए फिर, जैसा अच्छी तरह से भून जाता है उसमें डालेंगे हम टमाटर, चॉप किया हुआ टमाटर। अब साथ में मसाला भी डाल लेंगे, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, जीरा पाउडर,
धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे। दो सेकंड तक अच्छी तरह से भून लीजिए। उसके बाद पानी डाल के हम इसको कुक करने के लिए मसाला को रख लेंगे। ठीक है बस, हल्का से पानी डाल लेंगे। अब इसको ढक के करीबन 2 मिनट के लिए हम पका लेंगे कि हमारा मसाला अच्छी तरह से पक जाए, स्मेल नहीं आए। ठीक है फ्रेंड्स, जैसा हमारा मसाला भूनने के लिए हमने रख लिया, साथ में हम हमारा दूसरा मसाला बना लेंगे। पेस्ट कोकोनट डाल लेंगे, टमाटर डाल लेंगे और प्याज भी डाल लेंगे साथ में। अब सबको हम पेस्ट बना लेंगे फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, मसाला देख लेंगे हम। फ्रेंड्स आप देख सकते हो मसाला अच्छी तरह से भुन गया हमारा। अब जो हमने पहले पेस्ट बनाया था कोकोनट, ऑनियन और टमाटर का, वो हम पेस्ट डाल देंगे। ठीक है सर, डालने के बाद अच्छी तरह से मिला लीजिए। जो भी मिक्सी में लगा हुआ अच्छी तरह से पानी डाल के निकाल लीजिए। फिर कुछ भी वेस्ट नहीं करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, सब कुछ निकाल लिया मैंने बाहर। अब इसको भी अच्छी तरह से भून लेंगे। अब सबको अच्छी तरह से मिलाने के बाद फ्रेंड्स इसको अच्छा से मसाला भूनने के लिए हम 5 मिनट तक रख लेंगे पकने के लिए फिर से। चलिए फ्रेंड्स, मसाला देख लेंगे एक बार। वाह, अच्छी तरह से भून चुका है मसाला हमारा। स्मेल भी अच्छा आ रहा है फ्रेंड्स। चलिए, अब मसाला भून गया। अब उसमें हम डालते हैं हमारा वेजिटेबल। सबसे पहले आलू डाल देंगे फ्रेंड्स, और उसके साथ हम डाल देंगे बैगन। आपका मन है फ्रेंड्स, कुछ भी आप डाल सकते हो। मैंने बड़ा बड़ा इसलिए काटा है क्योंकि प्रेशर भी लगाना पड़ेगा। अगर छोटा छोटा काट लोगे तो प्रेशर लगाओगे सब कुछ गल जाएगा, तो देखिएगा नहीं आपने कौन सा वेजिटेबल डाला। चलिए फिर हम कच्चा तूर दाल भी हम डालेंगे। तोगरी कालू, कन्नड़ा में हम तोगरी कालू ही बोलते हैं फ्रेंड्स। इसको अच्छी तरह से भून लेंगे सब कुछ वेजिटेबल डालने के बाद। हाई फ्लेम में अच्छी तरह से भून लीजिएगा फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, देख लेंगे सब कुछ अच्छी तरह। वाह, देख सकते हो फ्रेंड्स, ऑयल सेपरेटेशन हो गया, मीन्स अच्छी तरह से मसाला और वेजिटेबल दोनों भी भून चुका है। चलिए फिर इसको और एक बार मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसको प्रेशर में एक प्रेशर लगा लेंगे फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स, तो प्रेशर कुकर में डालते हैं इसको प्रेशर लगाने के लिए। सब कुछ हम डाल लेंगे फ्रेंड्स कुकर के अंदर। चलिए फ्रेंड्स, सब कुछ हमने डाल लिया कुकर के अंदर, और हल्का सा पानी भी डाल लेंगे। पानी इसलिए कि आपको जितना ग्रेवी चाहिए आप उतना ही डाल सकते हो फ्रेंड्स। चलिए फिर इसको एक प्रेशर आप लगा देंगे। चलिए फ्रेंड्स, रख लेंगे हमारा सेम कढ़ाई और कुकर से निकाल लेंगे।
हल्का सा कुकर में पानी डाल के बाकी भी मसाला हम निकाल लेंगे बाहर, क्योंकि कुछ भी हमको वेस्ट नहीं करना है फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स, ये भी डल चुका है साथ में। अब इसको अच्छी तरह से हम बॉईल लेके आएंगे। जैसे ये बॉईल होता है, अब इसमें डाल लेंगे हम टैमरिंड पल्प। ये लीजिए, साथ में अगर अच्छी तरह से फ्लेवर लेके आने के लिए करी लीव्स हम डाल देंगे। सब कुछ एक बार मिक्स कर लीजिए। हल्का सा हम पानी भी डाल लेंगे क्योंकि बहुत थिक लग रहा है। चलिए फ्रेंड्स, आपको ऊपर डिपेंड है फ्रेंड्स, अगर आपको जितना थिक चाहिए उतना डाल लीजिए, अगर पतला चाहिए तो आप पानी भी डाल सकते हो थोड़ा। चलिए फिर इसको अच्छी तरह से हम उबाल लेंगे एक बार। चलिए फ्रेंड्स, हमारा करी भी हम देख लेंगे अच्छी तरह से उबल रहा है। वाओ, लग रहा है ना बढ़िया फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स, करते हैं हमारा मुद्दे। ये क्या है हमारा मुद्दे। अब लगाएंगे हम साइड में हमारा करी। ये लो, वाओ, लग रहा है ना फ्रेंड्स, ऑसम। चलिए फिर, मेरा वीडियो पसंद है तो लाइक एंड शेयर कीजिए हाउ मच यू कैन। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन, टाटा, बाय बाय।